Assalamualaikum everyone. I hope that you are doing well. First and foremost, happy Ramadan to each and every one of you who's been watching my videos and supporting me as always. Thank you so much for all the support and love that you have given me under my videos and the constant support that I've got from you over here and on Instagram. It's amazing. A lot of followers have requested that I should make a video on Urdu. In my previous video I have added few activities related to Huruf Tahajji, so you should go and check that out and put the link over here and you can go and watch it. तो उन्होंने मेरे followers request किया कि I should speak in Urdu, so I'll ऐसी कोई बात नहीं है, मुझे उर्दू नहीं आती अल्हम्दुलिल्लाह, my Urdu is good, लेकिन let's see. And this video is basically based on Urdu letters जिसमें phonic sounds हैं और इसके अंदर I will be teaching you the vowel sounds as well. Vowel sounds बहुत important होते हैं क्योंकि आप जो बच्चे को words सिखाते हो उसमें अगर आपको vowel का sound नहीं पता हो या बच्चे को vowel का sounds ना पता हो तो उसके लिए मुश्किल हो जाता है कि वो उसको blend करे और easily learn, क्योंकि आप बच्चे को letter के से PEN पेन आप उसको रोज़ रिमाइंड करो तो बच्चे को याद हो जाता है, लेकिन अगर आप उसको इंडिविजुअली किसी सेंटेंस के साथ लर्न करने को कहो या पढ़ने को कहो तो उसको वो वर्ड याद नहीं होता क्योंकि उसको साउंड्स नहीं पता होते. तो आज का बेसिकली इस वीडियो का यही कॉन्सेप्ट है कि मैं आप लोग को साउंड्स पहले सिखाऊंगी. मैंने साउंड्स की वीडियो पहले कर ली है, लेकिन साउंड्स में पहले सिखाऊंगी, फिर उसके बाद मैं आपको वाउल्स के साउंड सिखाऊंगी. वाउल्स के साउंड्स के साथ मैं आपको 2 लेटर वर्ड्स सिखाऊंगी कि वाउल्स कैसे ब्लेंड होते हैं 2 लेटर वर्ड्स के साथ और कैसे बनते हैं. फिर नेक्स्ट वीडियो में आई विल शो यू कि विद द हेल्प ऑफ 2 लेटर वर्ड्स आप 3 लेटर वर्ड्स कैसे बना सकते हो. तो लेट्स गेट इनटू द वीडियो और आई विल स्टार्ट विद द साउंड्स. फिर उसके बाद मैं आपको ब्लेंडिंग और सारे वाउल्स सिखाऊंगी. ओके, लेट्स गेट इनटू द वीडियो. अब हम लोग करेंगे phonic साउंड्स, ठीक है. वाउल्स के साउंड्स लर्न करने से पहले हमेशा याद रखें कि बच्चों को सारे लेटर साउंड्स लर्न करवाना बहुत ज़रूरी है और उनके लिए सबसे आसानी यही है कि अगर वो लेटर साउंड्स याद करेंगे तो उनके लिए 2 लेटर वर्ड्स 3 लेटर वर्ड्स को ब्लेंड करना, रीड करना बहुत आसान हो जाएगा. तो हम अब शुरू करते हैं लेटर साउंड्स. ऑलराइट, सो ए अ, बी ब, सी ख, डी ड, ई ए, F, F, G, G, H, I, E, J, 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 K, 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 L, L, M, N, N, O, P, P, Q, Q, R, S, S, T, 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 U, V, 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 W, V, V, X, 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 Y, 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 Z, Z, Z. ओके, अब ये हैं वाउल साउंड्स, ठीक है. तो आपको पता है कि वाउल्स 5 होते हैं. देयर 5 वाउल्स और वो हैं AEIOU. तो अब हम उसके साउंड्स याद करेंगे. आप सिंपली ये कर सकते हो कि यू कैन राइट देम ऑन योर किड्स हैंड एंड दे कैन ईजीली रिमेंबर दैट देयर 5 वाउल्स एंड देयर साउंड्स लाइक AEIOU, E, O, So he has been doing this in his online classes and it has helped him a lot as well. He already knew his sounds before, so that actually didn't make it difficult for him. उसके लिए इतना मुश्किल नहीं हुआ ये याद करना कि इनमें क्या डिफरेंस है. लेकिन कभी कभी बच्चा जब लेटर कोई वर्ड याद कर रहा होता है या उसको मिडिल वर्ड अगर कहो तो कभी कभी कंफ्यूज हो जाता है क्योंकि ए और ई के साउंड में ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं है. They'll sound very very similar. So they say A, E,
eh, I, e, o, u, okay, so e and I, eh, e, so when you जब आप बच्चा ब्लेंड कर रहा होता है या उसको कुछ कहो कि मिडिल साउंड कौन सा वावल आएगा, और जब ई और आई के बीच में जो साउंड्स बोलते हैं तो उसके लिए कभी कंफ्यूजिंग हो जाता है. तो आप अगर फेशियल एक्सप्रेशंस अपने रखोगे तो आपके लिए भी आसानी होगी और उसके लिए भी आसानी होगी. सो ए ई ई सो अगर आपने वाउल्स उनको याद करा दिए और आपने बाकी लेटर साउंड्स के साउंड्स उनको मेमोराइज़ कर दिए तो उनके लिए 2 लेटर वर्ड्स, 3 लेटर वर्ड्स, 4 लेटर वर्ड्स बिल्कुल मुश्किल नहीं होंगे. उनके लिए बहुत आसान होगा इनको मेमोराइज़ करना. और बच्चे को अगर साउंड्स पता होता है तो वो हमेशा वर्ड को ब्रेक करके भी पढ़ता है तो उसके लिए आसानी हो जाती है. तो मैं अब आपको बताऊंगी कि 2 लेटर वर्ड्स विद द हेल्प ऑफ वाउल्स कितने आसान है विद द हेल्प ऑफ साउंड्स. आप इजीली खुद भी याद कर सकते हो, फिर उनको भी लर्न करवा सकते हो. सो नाउ वी आर गोइंग टू गेट इनटू द लास्ट पार्ट ऑफ द वीडियो इज़ विद द हेल्प ऑफ द वाउल साउंड्स हाउ यू कैन टीच देम 2 लेटर वर्ड्स ब्लेंडिंग. अगर उनको वाउल्स के साउंड्स पता हैं तो उनके लिए 2 लेटर वर्ड्स को आइडेंटिफाई करना इतना मुश्किल नहीं होगा. तो लेट्स गेट इनटू दैट. सो let me show you these. Okay, so as you can see that with the help of the vowels, okay, just now we learned about vowels, so how you can blend them with another letter. Okay, so if you know the sounds it is easier for you to know the 2 letter words. Okay, and that will help you build up the 3 letter words. So I will do a detailed video on 2 letter blending, how you can teach them, but just for quick review on how the vowels help vowels कैसे help करते हैं वो उसके लिए मैंने quickly I just made this and just want to show you. जैसे a, at, an, am, ip, it. Okay, in, is, it, op, ot, on, un, at, up. Okay, so these were the 2 blending that you can easily do with the help of the vowels. Okay, तो ये हमारे लेटर साउंड्स थे और हमारे वाउल्स थे. और आप विद द हेल्प ऑफ द वाउल्स आप कैसे ब्लेंड करते हो 2 लेटर वर्ड्स को, फिर उसको 3 लेटर वर्ड्स बनते हैं, वो 4 लेटर वर्ड्स बनते हैं. लेकिन अगर आपको साउंड्स पता है और आपके लिए साउंड्स को प्रोनाउंस करना बच्चों को अगर आपने सिखा दिया है तो उनके लिए बहुत आसान होगा उस चीज़ को याद करना, मेमोराइज़ करना और रीड करना. मेन चीज़ यही होती है कि हमने बच्चों को रीडिंग सिखानी है. तो अगर आपने उनको रीडिंग सिखानी है तो उनको साउंड सिखाने हैं तो उनको वाउल्स के साउंड्स, वाउल के साउंड्स के साथ उनकी ब्लेंडिंग के साथ उनकी लर्निंग. तो अभी I was watching the video, I was going back what I recorded, so in few of the clips you might not be able to see the board that I'm showing you. So excuse me for that because I have to rotate the camera and because front camera से जो है वो letters उल्टे दिखते हैं, तो इस वजह से I had to turn the camera. और मैंने कितनी बार इस वीडियो को रिकॉर्ड किया है is because मुझे नहीं पता कि सही हो भी रही है कि नहीं हो रही है. तो you'll see my son sleeping in this video. So क्योंकि जब बच्चे सोते हैं तभी मैं ये कर सकती हूँ, उसके अलावा I don't have time. A lot of mothers have asked me to teach them 4 letter blending. How? Because they've been facing that with their kids. Always remember one thing, that if you have 2 vowels in 4 letter word, okay, the first vowel is talking and the other one is sleeping.
क्योंकि कभी कभी हम जब वो वर्ड को पढ़ते हैं तो हम दूसरा वावल का साउंड नहीं आ रहा होता, ठीक है, और बच्चे को पता होता है कि 2 वावल्स है लेकिन उसका साउंड नहीं आ रहा, तो उसको आप ऐसे सिखा सकते हो कि एक जाग रहा है और एक सो रहा है. तो this is an easy tip for you and for your kids. So वीडियो वैसे ही बहुत ज़्यादा लंबी हो चुकी है, लेकिन ये कि 2 लेटर ब्लेंडिंग 3 लेटर ब्लेंडिंग मैं आपको इंशाल्लाह सिखाऊंगी और उसकी सेपरेट वीडियो बनाऊंगी. तो फॉर दिस वीडियो अल्लाह हाफिज़ एंड make sure to like, comment and share and subscribe. I hope that this video was helpful for you, और I will make more videos जिसमें उर्दू में बात कर रही होंगी. I think for a lot of people it's helpful, or I'll try my best to put a subtitle. If it not, so excuse me for that. Okay, so I'll see you in my next video, and yeah, okay, Allah Hafiz.